मुझे लग रहा है मेरी मस्ती है ना बहुत ज्यादा हो गई है, क्योंकि घर वाले सब बोलते रहते हैं मैं बहुत मस्ती करता हूँ, बहुत मस्ती करता हूँ। तो क्या करूँ, मैं मस्ती करना छोड़ दूँ? अगर एक छोटा बच्चा मस्ती करना छोड़ देगा तो वो बच्चा नहीं, वो तो कच्चा कहलाएगा। लेकिन एक काम करता हूँ, थोड़ी देर चुपचाप बैठता हूँ ताकि घर वाले को लगे मैं शांत हूँ, और उसके बाद मस्ती शुरू करता हूँ।